Hello students, in this video lecture, I will explain to you some of the important aspects of cooperative societies. That is, what is cooperative society, which act govern the cooperative society, then these two important types of cooperative societies. So let's begin. Now here, there are different kinds of cooperative societies, right? Consumer cooperative society, farming cooperative society, credit or banking cooperative society, then marketing cooperative society, housing cooperative society. Service rather than profit is the aim of cooperative societies, and the Cooperative Societies Act 1912, a central act, contains the fundamental law regarding the formation and working of the cooperative societies in India and is applicable in many states with or without amendments. Some of the states have passed separate Cooperative Societies Act, but the basic principles and framework remain the same as in the parent act. That is the Cooperative Societies Act of 1912. In Maharashtra, the various cooperative societies are registered and governed by the Maharashtra Cooperative Societies Act 1916 and the Maharashtra Cooperative Societies Rules 1961. Students, actually, there are different kinds of cooperative societies. For example, if you are living in a flat system in a particular building, and if you are having there a cooperative society, then such a society is a housing cooperative society. And the basic intention behind the formation of such a society is to provide a service to its members rather than earning a profit. Now, in our country, India, the Parent Act or the Parent Act with respect to cooperative societies is the Cooperative Societies Act 1912. Actually, this law governs the formation and working of the cooperative society in India. And this act is applicable in many states with or without amendments. There are so many states, and these states have their own separate Cooperative Societies Act. For example, in Maharashtra. In Maharashtra, we have the Maharashtra Cooperative Societies Act 1960 and the Maharashtra Cooperative Societies Rules 1961. Bachcho, is paragraph se aapko pata chalega ki bahut sare types ki cooperative society hoti hai. For example, consumer cooperative society bhi hoti hai, ya phir housing cooperative society bhi hai, ya phir credit or banking cooperative society bhi hai. और इस सोसाइटी को फॉर्म क्यों किया जाता है, क्योंकि जो भी इसके मेंबर्स है उन लोगों को सर्विस प्रोवाइड करनी है rather than earning profit. और जो हमारे इंडिया के अंदर जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट है 1912, जिसे सेंट्रल एक्ट भी कहते हैं या फिर पेरेंट एक्ट भी कहते हैं विद रिस्पेक्ट टू कोऑपरेटिव सोसाइटी, यही एक्ट हमें लॉ प्रिस्क्राइब करता है फॉर द फॉर्मेशन एंड वर्किंग ऑफ द कोऑपरेटिव सोसाइटीज इन इंडिया. एंड दिस एक्ट, यही एक्ट एप्लीकेबल है इन मल्टीपल स्टेट्स विद और विदाउट अमेंडमेंट्स. और ऐसे बहुत सारे स्टेट्स हैं जिनका खुद का कोऑपरेटिव सोसाइटीज का एक्ट है. फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र. महाराष्ट्र के अंदर जो एक्ट है, महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1916 एंड सपोर्टेड बाय द महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज रूल 1961, ये गवर्न करता है द फंक्शनिंग एंड द फॉर्मेशन ऑफ द कोऑपरेटिव सोसाइटीज सिचुएटेड इन महाराष्ट्र. बट द बेसिक सिमिलरिटी बिटवीन द पेरेंट एक्ट, दैट इज कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1912 एंड द महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1960 इज दैट the basic principles and framework, if both these tech points, that is basic principles and framework, are same in the Parent Act, that is Cooperative Societies Act 1912 and the Maharashtra Cooperative Societies Act 1960. Next paragraph. Now here a society which has proclaimed as its objectives the promotion of economic interests of its members in accordance with the cooperative principles, or a society formed with the object of facilitating the functioning of such a society, may be registered under the Cooperative Societies Act, and on the proper registration, society will become a body corporate under the name in which it has been registered, with a perpetual succession and common seal, and also with the power to hold a property and enter into contracts and so on. The Act, in case of Maharashtra State, the MS Cooperative Societies Act 1960, also provides for the compulsory audit by the Registrar of Cooperative Societies or any other person duly authorized by him. Property and funds of registered cooperative societies are very important for both accounting and auditing purposes. Now, one more time, listen to me carefully. Here, from this line, we will come to know what type of cooperative society, what type of societies can be registered under the Maharashtra Cooperative Societies Act 1960 as a cooperative society. ये जो first line है इस paragraph की, इससे हमें पता चलेगा कि कौन सी सोसाइटी रजिस्टर हो सकती है एज अ कोऑपरेटिव सोसाइटी अंडर द महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1960. नाउ कौन सी सोसाइटी, अ सोसाइटी व्हिच हैज प्रोक्लेम्ड एज इट्स ऑब्जेक्टिव द प्रमोशन ऑफ इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ इट्स मेंबर्स इन अकॉर्डेंस विद द कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स. अगर कोई सोसाइटी का ऑब्जेक्टिव ये है, अगर किसी सोसाइटी ने बोला है कि उसका ऑब्जेक्टिव है प्रमोशन ऑफ द
इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ इट्स मेंबर्स एंड दैट टू एज पर द कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स. अगर किसी सोसाइटी का सोसाइटी ने ये कहा है कि उसका जो फॉर्मेशन का ऑब्जेक्ट है उसे प्रमोट करने इकोनॉमिक इंटरेस्ट या फिर प्रोटेक्ट करने इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ इट्स मेंबर्स एज पर द प्रिंसिपल्स ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी एज पर द प्रिंसिपल्स ऑफ कोऑपरेशन वही सोसाइटीज कैन बी रजिस्टर्ड अंडर द कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट. इन शॉर्ट जो भी सोसाइटी कहती है कि हमारा ऑब्जेक्ट है कि जो भी इकोनॉमिक इंटरेस्ट है हमारे मेंबर्स के उसे प्रोटेक्ट करना एज पर द कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स वही सोसाइटी रजिस्टर हो सकती है अंडर द कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट. अब रजिस्ट्रेशन होने के बाद क्या होता है दैट वी विल कम टू नो फ्रॉम दिस लाइन दैट वी विल कम टू नो फ्रॉम दिस सेंटेंस. सी व्हाट हैपेंस आफ्टर द रजिस्ट्रेशन. ऑन प्रॉपर रजिस्ट्रेशन सोसाइटी विल बिकम अ बॉडी कॉर्पोरेट. जैसे उसका रजिस्ट्रेशन होता है उसे बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब रिकॉग्निशन मिल जाता है एंड इट गेट एंड कोऑपरेटिव सोसाइटी गेट्स इट अंडर द नेम इन विच इट हैज बीन रजिस्टर्ड. मतलब जिस नाम से उसका रजिस्ट्रेशन हुआ है उसी नाम से उसे बॉडी कॉर्पोरेट का रिकॉग्निशन मिलता है विद अ परपेचुअल सक्सेशन एंड अ कॉमन सेल एंड एट द सेम टाइम इट गेट्स द पावर टू होल्ड द प्रॉपर्टी एंड एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट्स एंड सो ऑन. मतलब जैसे ही कोऑपरेटिव सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन होता है उसे बॉडी कॉर्पोरेट का मुझे मतलब वो बॉडी कॉर्पोरेट के कहलाएगी एंड किस नाम नाम पे जिस नाम पे उसका रजिस्ट्रेशन हुआ है और उसी टाइम पे उसे जो अदर बेनिफिट्स लाइक परपेचुअल सक्सेशन है कॉमन सेल है और उसे पावर्स भी मिलेगी टू होल्ड प्रॉपर्टी एंड एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट्स. द एक्ट इन केस ऑफ महाराष्ट्र द महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1960 आल्सो प्रोवाइड्स फॉर द कंपलसरी ऑडिट बाय द रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज और एनी अदर ड्यूटी पर्सन ऑथराइज्ड बाय हिम. नाउ ये सेंटेंस भी क्वाइट इंपॉर्टेंट है. इस सेंटेंस से हमें पता चलता है कि महाराष्ट्र जो का एक्ट है कोऑपरेटिव सोसाइटी का दैट इज महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1960 वो कहता है कि हर एक कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो रजिस्टर्ड है उसका कंपलसरी ऑडिट होगा और वो कौन करेगा द रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी या तो फिर ऐसा कोई पर्सन जो जिसको रजिस्ट्रार ने ऑथराइज किया है फॉर द ऑडिट वही पर्सन ऑडिट कर सकेगा. एंड हियर property and funds of registered cooperative societies are very important for both accounting and auditing purposes. जो भी property है registered cooperative society या फिर उसके पास जो भी funds है और उसका जो भी account है वो quite important है for its accounting and auditing. अब यहाँ से अब ये एक sentence का quite important है. The exact nature and scope of accounting would therefore depend on the nature of its business. अब देखो यहाँ पे बहुत सारे types की cooperative society मैंने बताई आपको जैसे कि कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी. अब कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी में क्या होती है ट्रेडिंग होती है मतलब बाइंग और सेलिंग होती है गुड्स की. यहाँ पे क्रेडिट देखो क्रेडिट और बैंकिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी में क्या होता है कि लोगों को क्रेडिट ऑफर की जाती है लोगों से पैसे एक्सेप्ट किए जाते हैं एज ए डिपॉजिट्स करके. यानी कि जैसा बिजनेस का नेचर है उसी और जैसा बिजनेस का नेचर है जो स्कोप ऑफ अकाउंटिंग भी है वो मैटर करेगा बिजनेस के नेचर के ऊपर. जैसा बिजनेस का नेचर उसी तरह से उसका अकाउंटिंग होगा. फॉर एग्जाम्पल अगर हम कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करेंगे तो वहाँ पे बाइंग सेलिंग होगी या इसका मतलब वहाँ पे हमें ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ेगा. लेकिन एट द सेम टाइम इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट अ क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी जहाँ पर ट्रेडिंग तो होती नहीं जहाँ पे लोन दिए जाते हैं तो वहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट बनाने की जरूरत है क्या? नहीं जरूरत है. अगर कोई मल्टीपर्पज सोसाइटी है जो कि क्रेडिट भी ऑफर करती है और ट्रेडिंग भी करती है तो ऐसी सोसाइटी में हमें ट्रेडिंग अकाउंट भी बनाना पड़ेगा. अगर कोई ऐसी कोऑपरेटिव सोसाइटी है कि जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होती है तो ऐसे सोसाइटी के लिए हमें मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट भी बनाना पड़ेगा. सो इन शॉर्ट द एग्जैक्ट नेचर एंड स्कोप ऑफ अकाउंटिंग वुड देयरफॉर डिपेंड ऑन द नेचर ऑफ इट बिजनेस. बिजनेस का जैसा नेचर उस तरह से उसके अकाउंटिंग होगी. नाउ लेट्स डिस्कस द मीनिंग ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी. द डिक्शनरी मीनिंग ऑफ द वर्ड कोऑपरेशन इज जॉइनिंग हैंड्स एंड वर्किंग टुगेदर फॉर म्यूचुअल हेल्प एंड बेनिफिट. Cooperative societies are organizations formed to take the benefits of cooperation. These cooperative societies are democratic, self-governing bodies. They are democratic as they are managed by the managing committee, which is formed by applying the principle of one man, one vote, and not based on shareholding at the general meeting of the society. As societies are governed by the members themselves, societies lack in professional management. And they are not formed to earn a profit. Cooperative societies are formed to provide goods or services to its members at the lowest possible prices. Now, one more time, listen to me carefully. जो कि यहाँ पे बोला गया है कि the meaning of the word cooperation and it is joining hands and working together for mutual benefit and help. It means what?
joining hands and working together for a common purpose. When people come together and they help each other, and usually they help each other for a common purpose. And such a phenomena we can describe as a cooperation. Now here, these cooperative societies are formed to deck the benefits of cooperation. Now see, in cooperation we can do wonders. We all know that. We can do wonders in through cooperation. And such a societies are formed for that purpose only, and the few objectives of cooperative societies are like to provide service. The goods are provided to the members, the credit is offered to the members, or the other services are provided to the members, and at cheap rates. The earning profit is not the final motto of the cooperative society. Actually, these societies are formed to take the benefits of cooperation. Now here, from this sentence, we can say that the cooperative societies are democratic and self-governing bodies. Now the question is, how can we call cooperative societies democratic, and how can we describe cooperative society as a self-governing bodies? The answer lies here only. See, they are democratic because they are managed by the managing committee, which is formed by applying the principle of one man and one vote, and not based on shareholding at the general meeting of the society. Now see what happens at the general meeting of the society. The members of the society who have formed the cooperative society, they come there, and by using their vote power, they manage or they elect the managing committee. And the members of the managing committee are those persons who are the members of the cooperative society. The difference is that being a member, they are elected by other members, and they will be working as a managing committee, and they will manage the affairs of the cooperative society. And here, for the voting, what is the principle? One man, one vote, and not based on shareholding. देखो जो जनरल मीटिंग होती है सोसाइटी की, कॉपरेटिव सोसाइटी, वहाँ पे क्या होता है, जो भी मेंबर्स है जनरल मीटिंग मतलब कॉपरेटिव सोसाइटी के, वहाँ पे वो क्या करते हैं, मतलब उनमें से कुछ लोग खड़े होते हैं टू बिकॉज दे वांटेड टू बी अ पार्ट ऑफ मैनेजिंग कमेटी. और फिर वहाँ पे इलेक्शन होता है, और इलेक्शन में जिसे जितने भी सीट्स है मैनेजिंग कमेटी की, और जितने भी वोटिंग जिस हिसाब से हुआ है, उस हिसाब से कुछ मेंबर्स इलेक्ट होते हैं. And they are, और फिर उनको उनके ऊपर responsibility आती है for managing the affairs of the corporate society. और उन सारों को एक साथ बोलते हैं कि managing committee. और वहाँ पे जो principle है, अब voting का principle, वो होता है one man one vote and not based on shareholding. मतलब मान लो किसी बंदे के पास 40% shares है corporate society के, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसका voting power में भी उसका 40% right है. Voting के time पे one man one vote, ये formula रहेगा. Now the next is, now from this sentence, from this explanation, we have come to know why cooperative societies are called democratic. Now, why self-governing bodies? Now, see, as societies are governed by members themselves, see, here the societies are governed by the members themselves. That's why these societies are known as self-governing bodies. And what happens basically when the societies are governed by the members who are not expert in accountancy, in auditing, in management, in marketing, in other aspects of successful business, तो होता क्या है, societies lack in professional management and they are not formed to earn a profit. And the cooperative societies, what is the basic objective of cooperative society? To provide goods or services to its members at lowest possible prices. Okay, the next part. Now here it is important, as per section 6 of the Cooperative Societies Act 1912, 10 persons who are competent to enter into contract and wish to form a cooperative society may make an application to the Registrar of Cooperative Societies of the state wherein they propose to establish the cooperative society. In Maharashtra, cooperative societies are formed and registered under the Maharashtra Cooperative Societies Act 1960, and each cooperative society must have its own rules and regulations, which are known as bylaws. And while registering the society, these bylaws need to be approved by the concerned authority, and any change in the bylaws will be effective only if it has been approved by the Registrar of Cooperative Societies. Now this paragraph is quite important. In this paragraph, you will come to know what is the requirement in terms of number of persons for the formation of a cooperative society, and what should they do for the formation of cooperative society, and in Maharashtra, how the societies are formed, and what is the concept of bylaws, and is it necessary to get the approval of these bylaws from the Registrar of Cooperative Society. We will get the answers of all these questions from this paragraph.
Now the first C, as per section 6 of the Corporate Societies Act 1912, 10 persons. Now see, from this part we can say that at least 10 persons, as far as number is concerned of the persons, it is 10. At least there should be a 10 person, and they should be competent. They should be competent to enter into contracts. If they are not competent to enter into contracts, they cannot form the cooperative society as per section 6. And at the same time, they must wish to form a cooperative society. Matlab, there should be a 10 person, they should be eligible for the formation of cooperative society, and they must wish for the formation of a cooperative society. If they are for this, then they should make an application to the registrar of a cooperative societies of the state. And in that application, they should mention what they want to propose what they want to establish the cooperative society. अब ये जो सेक्शन है 6 ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1912 क्वाइट इंपॉर्टेंट है. इस सेक्शन से हमें पता चलता है कि 10 लोग चाहिए और वो भी एलिजिबल होने चाहिए टू और वो भी एलिजिबल होने चाहिए मतलब क्या वो कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हैं और अगर वो विश करते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी फॉर्म करना तो उन्हें एप्लीकेशन करना पड़ेगा टू द रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी ऑफ द स्टेट और उस एप्लीकेशन में उनको प्रपोज करना पड़ेगा कि हमें कोऑपरेटिव सोसाइटी फॉर्म करनी है. तो अगर वो करेंगे तभी वो कोऑपरेटिव सोसाइटी फॉर्म कर सकेंगे. अब यहाँ पे इन महाराष्ट्र द कोऑपरेटिव सोसाइटी इज फॉर्मड एंड रजिस्टर्ड अंडर द महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1960 एंड यहाँ पे इट्स कोऑपरेटिव सोसाइटी मस्ट हैव इट्स ओन रूल्स एंड रेगुलेशन विच आर नोन एज बायलॉज. देखो हर एक कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है ना उसके खुद के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं और वो बाइंडिंग होते हैं ऑन द मेंबर्स और उन रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है वाइल वर्किंग आउट द डिफरेंट एक्टिविटीज ऑफ द कोऑपरेटिव सोसाइटी और उन सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को क्या कहा जाता है बायलॉज कहा जाता है. एंड व्हाइल रजिस्टरिंग द सोसाइटी मतलब जब हम रजिस्ट्रेशन करेंगे सोसाइटी का एट द सेम टाइम दिस बायलॉज नीड टू बी अप्रूव्ड बाय द कंसर्न अथॉरिटी. मतलब सोसाइटी के रजिस्ट्रेशन के साथ साथ जो बायलॉज है कोऑपरेटिव सोसाइटी उसका भी अप्रूवल चाहिए फ्रॉम द कंसर्न अथॉरिटी और वो कंसर्न अथॉरिटी कौन है रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी. अगर आगे जाके अगर बायलॉज के अंदर मतलब रूल्स और रेगुलेशन के अंदर अगर कुछ चेंजेस होते हैं तो वो चेंजेस तभी इफेक्टिव कहलाएंगे अगर उसका अप्रूवल रजिस्ट्रार ने दिया है ऑफ द कोऑपरेटिव सोसाइटी. अगर नहीं दिया है तो ऐसे चेंजेस करके कुछ फायदा भी नहीं क्योंकि वो इफेक्टिव नहीं होंगे. नाउ द नेक्स्ट इज वी हैव फ्यू हियर कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स. नाउ दीज आर वन फॉर ऑल फॉर वन इक्वालिटी हर कोई बराबर है डेमोक्रेसी रहेगी न्यूट्रलिटी टू कास्ट क्रीड एंड सेक्स मतलब कोऑपरेटिव सोसाइटी का फंक्शन इसके ऊपर मतलब इसको इस पार्ट को मतलब कोई भेदभाव नहीं करेगा विथ रिस्पेक्ट टू कास्ट क्रीड एंड सेक्स. नेक्स्ट इज इन्वेस्टमेंट ऑफ कैपिटल फॉर ऑब्टेनिंग इकोनॉमिक गुड्स एंड सर्विसेज एट रीजनेबल रेट एंड नॉट फॉर अर्निंग प्रॉफिट एंड सेल्फ गवर्नमेंट. तो इस एंड वन मोर इज देयर इंकरेजमेंट फॉर थ्रिफ्ट एंड सेविंग मतलब इंकरेजमेंट फॉर थ्रिफ्ट एंड सेविंग मतलब क्या कि लोगों को इंकरेज करना कि आप पैसे बचाओ सेविंग्स करो. तो ये सारे के सारे कोऑपरेटिव सोसाइटी के प्रिंसिपल्स है. अब अपन डिस्कस करेंगे टू इम्पॉर्टेंट टाइप्स ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी एज पर द सिलेबस. द फर्स्ट इज कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी एंड द सेकंड इज क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी. अब कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी होती क्या है यहाँ पे सेक्शन 2 इन ब्रैकेट 9 के हिसाब से कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी मीन्स अ सोसाइटी द ऑब्जेक्ट ऑफ विच. अगर कोई सोसाइटी है अगर उसके ऑब्जेक्टिव ये ए पॉइंट और बी पॉइंट है देन हम ऐसे सोसाइटी को कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी कह सकते हैं. नाउ व्हाट इज पॉइंट ए द प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर्स प्रोसेसिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स. टू अब क्वेश्चन है ये प्रोक्योरमेंट किया है प्रोसीजर किया है प्रोसेसिंग किया है और डिस्ट्रीब्यूशन किया है किसका किया है गुड्स का किया है लेकिन किसके लिए किया है और द परफॉर्मेंस ऑफ अदर सर्विसेज फॉर इट्स मेंबर्स एज ऑल्सो द कस्टमर्स. तो पॉइंट ए के हिसाब से हमें क्या समझ में आता है कंज्यूमर सोसाइटी ऐसी सोसाइटी होती है कि जो गुड्स कलेक्ट करती है उसका प्रोसेसिंग भी करती है और उसे डिस्ट्रीब्यूट भी करती है किसके और अदर भी सर्विसेज अगर होती है तो वो भी प्रोवाइड करती है किसे मेंबर्स को और उसके कस्टमर्स को उसके मेंबर्स को और उसके कस्टमर्स को मतलब गुड्स कलेक्ट करना या फिर सर्विस और गुड्स डिस्ट्रीब्यूट करना या फिर सर्विसेज प्रोवाइड करना किसे मेंबर्स को और कस्टमर्स को. और पॉइंट बी कहता है द डिस्ट्रीब्यूशन अमंग इट्स मेंबर्स. अब यहाँ पे सवाल होता है कि डिस्ट्रीब्यूशन किसका होगा यहाँ पे हमने तो ऊपर देखा कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज का होगा किसके बीच में मेंबर्स एंड कस्टमर्स के बीच में. पॉइंट ए के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन होगा गुड्स और सर्विसेज का इन बिटवीन मेंबर्स एंड कस्टमर्स. अब यहाँ पे बोला गया है व्हाट इज द डिस्ट्रीब्यूशन. नाउ द क्वेश्चन इज नाउ व्हाट विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड एज पर पॉइंट बी बिटवीन मेंबर्स एंड कस्टमर्स.
तो यहाँ पे देखो क्या किया है डिस्ट्रीब्यूशन, किसका डिस्ट्रीब्यूशन किया है, द डिस्ट्रीब्यूशन अमंग इट्स मेंबर्स एंड कस्टमर्स इन द प्रोपोर्शन, मतलब प्रोपोर्शन प्रिस्क्राइब होगा वहाँ पे, प्रोपोर्शन होगा फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन बिटवीन मेंबर्स एंड कस्टमर्स। वो प्रोपोर्शन हमें कहाँ से पता चलेगा, फ्रॉम द रूल्स एंड रेगुलेशन दैट इज बायलॉज ऑफ द सोसाइटी ऑफ द प्रॉफिट्स। इसका मतलब है पॉइंट बी के हिसाब से किसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, मेंबर्स और कस्टमर्स के बीच में प्रॉफिट्स का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, अक्रूइंग फ्रॉम सच ए प्रोक्योरमेंट प्रोडक्शन और प्रोसेसिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। इन शॉर्ट एज पर सेक्शन 2(9) कंज्यूमर सोसाइटी ऐसी सोसाइटी होती है कि जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन होगा गुड्स एंड सर्विसेज का अमंग इट्स मेंबर्स एंड अदर कस्टमर्स, और पॉइंट बी के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन होगा प्रॉफिट का एंड इन द प्रोपोर्शन, और वो प्रोपोर्शन को कहाँ से मिलेंगे हमें, थ्रू द बायलॉज ऑफ द सोसाइटी, और क्या डिस्ट्रीब्यूट होगा तो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा। ओके, नाउ इट इज अ सोसाइटी ऑफ कंज्यूमर्स, नाउ इट इज अ सोसाइटी ऑफ कंज्यूमर, इट्स मेन ऑब्जेक्टिव इज टू प्रमोट द इंटरेस्ट ऑफ इट्स मेंबर्स बाय सप्लाइंग देम द रिक्वायर्ड गुड्स एंड सर्विसेज एट रीजनेबल प्राइसेस। द अकाउंट्स इन मोस्ट ऑफ द कोऑपरेटिव, द अकाउंट्स इन मोस्ट ऑफ द कंज्यूमर कोऑपरेटिव आर मेंटेन्ड ऑन द डबल एंट्री सिस्टम, एंड द कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटीज विल हैव टू प्रिपेयर अ ट्रेडिंग अकाउंट to show the gross profit because they undertake purchasing and selling activities. Their profit and loss account will be prepared in the required pro forma, incorporating the results of the trading account, and finally the balance sheet will be the prepared as required in the Maharashtra Cooperative Societies Act 1960 and the rules 1961. Now, ye part quite important, ye paragraph of cooperative society, consumer cooperative society ke hisab se quite important hai. Is yahan se aapko pata chalega कि जो कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है ना, तो वो एक्चुअली वो कंज्यूमर्स ही होती है, और उसका मेन ऑब्जेक्ट क्या है कि टू प्रमोट द इंटरेस्ट ऑफ इट्स मेंबर्स बाय सप्लाइंग देम द रिक्वायर्ड गुड्स एंड सर्विसेज एट रीजनेबल प्राइसेस। मतलब जो भी मेंबर्स है उनको गुड्स और सर्विसेज सप्लाई करो और रीजनेबल प्राइस पे सप्लाई करो या फिर लोअर रेट पे सप्लाई करो। और सेकेंड क्या है, जो अकाउंटिंग है इस कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी का, वो मेंटेन होता है डबल इंटर सिस्टम के हिसाब से। मतलब every transaction has two effects, one is debit, either second is credit. तो इस हिसाब से इसका accounting होता है। और consumer cooperative society कौन सा account prepare करती है? Trading account prepare करती है। क्यों करती है? Because it wanted to show what the gross profit. Because and gross trading account करने का और एक क्या reason है? Because it undertake purchasing and selling activity. क्योंकि वो goods purchase करती है, फिर उसके बाद उसके customers और उसके members को sell करती है। तो यहाँ पे हमें ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर अपन कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हैं तो सबसे पहले हमें ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ेगा, उसके बाद हम बनाएंगे उसका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। बट प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का फॉर्मेट हमें कहाँ पे मिलेगा? उसका फॉर्मेट मिलेगा हमें महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1960 सपोर्टेड बाय महाराष्ट्र कोऑपरेटिव सोसाइटीज रूल 1961। उसके हिसाब से ही हमें उसका प्रॉफिट लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बनाना है। हम अपने हिसाब से नहीं बना सकते, जो फॉर्मेट है फॉर्म एन, आगे जाके आपको पता चलेगा वो फॉर्म एन कैसा है और वो कैसा दिखता है, लेकिन उसी फॉर्मेट के हिसाब से हमें बनाना पड़ेगा। हम कोई और लॉजिक यूज नहीं कर सकते फॉर द प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ अ कोऑपरेटिव सोसाइटी। नाउ नेक्स्ट है क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी। नाउ इट डिफर्स फ्रॉम कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी इन इट्स नेचर ऑफ बिजनेस। अब कैसे डिफर होती है? क्योंकि इसका बिजनेस क्या है? क्रेडिट ऑफर करना कस्टमर्स को, उसके जो भी मेंबर है उनको क्रेडिट ऑफर करना, मतलब लोन देना। First, I'll read the entire paragraph. The primary aim of credit cooperative society is to inculcate the habit of thrift, promote saving and mutual help, leading to the betterment of the economic condition of its members. तो ये society का सबसे ज़्यादा important purpose क्या है, aim क्या है? क्योंकि जो members हैं उनको instigate करना कि आप saving करो, ज़्यादा से ज़्यादा mutual help करो या आपने एक दूसरे की। और क्यों करना है? क्योंकि आपको economic condition जो भी member इसके उसको उस सोसाइटी को उसके मेंबर्स की इकोनॉमिक कंडीशंस इंप्रूव करने, और वो कैसे इंप्रूव हो सकते हैं कि उनको बताना कि उनको इंस्टिगेट करना कि आप सेविंग्स करो और आप पैसे सोच समझ कर खर्च करो, ये सारी चीज़ें बता के उनकी इकोनॉमिक कंडीशन इंप्रूव करना, ये क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का इंपॉर्टेंट एम है। अब ये क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी करती क्या है? दीज सोसाइटीज ग्रांट लोन टू देयर मेंबर्स। जो भी मेंबर्स है उसके, उसे ये सोसाइटी लोन ऑफर करती है। नाउ द क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटीज आर मेनली ऑफ टू टाइप्स, देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी। फर्स्ट इज एग्रीकल्चरल क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी एंड नेक्स्ट इज नॉन एग्रीकल्चरल और अर्बन क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी।
अब नाम से पता चलता है कि ये जो सोसाइटी है एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी, ये फार्मर्स को एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए लोन देती है, और ये जो नॉन एग्रीकल्चरल अर्बन क्रेडिट सोसाइटी है इसके मेंबर्स को लोन देती है, लेकिन एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए नहीं देती, कोई बाकी के पर्पस भी हो सकते हैं। अब यहाँ पे देखो, मोस्ट ऑफ द एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज आर मल्टीपर्पज सोसाइटी, मतलब बहुत सारे एग्रीकल्चरल सोसाइटी होती है वो मल्टीपर्पज होती है। अभी उन्हें मल्टीपर्पज क्यों कहा जाता है, क्योंकि वो उनके मेंबर्स को लोन भी ऑफर करती है और लोन के साथ साथ बाकी के सर्विसेज भी देती है। और वो बाकी के सर्विसेज कौन सी है, तो यहाँ पे देखो, इन एडिशन टू प्रोवाइड द शॉर्ट टर्म एंड मीडियम टर्म लोन्स टू मेंबर्स, मतलब मेंबर्स को लोन के अलावा ये बाकी की कौन सी सर्विसेज देती है, देखो, दिस सोसाइटी ऑल्सो प्रोवाइड देयर मेंबर्स विद एग्रीकल्चरल इनपुट्स, मतलब खेती करने के लिए जो खाद चाहिए, मुझे फर्टिलाइजर चाहिए या फिर पेस्टिसाइड चाहिए या फिर बाकी के औजार चाहिए, इक्विपमेंट्स चाहिए, वो सारा प्रोवाइड करने का काम भी यही सोसाइटी करती है। और उसके साथ साथ डोमेस्टिक गुड्स भी सप्लाई करती है, और इट ऑल्सो अरेंजेस फॉर द मार्केटिंग ऑफ देयर प्रोड्यूस, मतलब जो भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है उसका मार्केटिंग करने का काम भी ये एग्रीकल्चर क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी करती है। इन शॉर्ट, एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी क्या करती है, उसके मेंबर्स को लोन देती है फॉर एग्रीकल्चरल पर्पस, तो वो एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटी है। और इसके अलावा उसे मल्टीपर्पज सोसाइटी भी कह सकते हैं अपन, प्रोवाइडेड वो लोन के साथ साथ बाकी की सर्विसेज भी मेंबर्स को देती है, मतलब कौन सी सर्विसेज, एग्रीकल्चर इनपुट्स प्रोवाइड करना, डोमेस्टिक गुड्स प्रोवाइड करना, या फिर एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स है, जो प्रोड्यूस है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, उसकी मार्केटिंग करना, अगर ये सारा एक एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी करती है, तो उसे हम मल्टीपर्पज एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी कह सकते हैं। अब डिस्कस करेंगे नॉन एग्रीकल्चरल अर्बन कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी, एंड इट इंक्लूड्स एम्प्लॉइज क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी, देन वुमेन्स थ्रिफ्ट एंड क्रेडिट सोसाइटी। अब देख लो, कोई कोई कंपनी के अंदर आपको देखेगा कि लोगों ने, वहाँ के जो इम्प्लॉई है उन्होंने एक कोऑपरेटिव सोसाइटी फॉर्म करी, और वहाँ पे वो क्या करते हैं, पैसे डिपॉजिट करते हैं उस कोऑपरेटिव सोसाइटी में, और वही पैसे फिर बाकी के मेंबर्स को एज ए लोन करके दिए जाते हैं, उनके जो भी पर्पज है उसके लिए दिए जाते हैं। तो सच ए सोसाइटी इज नॉन एग्रीकल्चर अर्बन कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी। अब जो ये क्रेडिट सोसाइटी होती है ना, ये लोन्स देती है मेंबर्स को, एंड वो भी बोरो करती है, किसके पास से बोरो करती है सोसाइटी, सेंट्रल बैंक के पास से बोरो करती है, फिर गवर्नमेंट के पास से बोरो करती है। क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी इफ दे आर नॉट मल्टीपर्पज सोसाइटी, अब इम्पोर्टेंट है, अगर क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी मल्टीपर्पज नहीं है, खाली सिर्फ लोन प्रोवाइड करती है, बाकी के सर्विसेज देती नहीं है, इन दैट केस वील हैव टू प्रिपेयर ओनली प्रॉफिट लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट, ट्रेडिंग अकाउंट और मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट विल नॉट बी प्रिपेयर्ड, अगर वो मल्टीपर्पज नहीं है। अगर कोई एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी लोन के साथ साथ बाकी की सर्विसेज भी देती है, डोमेस्टिक गुड्स भी देती है, खाद भी बेचती है, पेस्टिसाइड भी बेचती है, तो इन दैट केस वी हैव टू प्रिपेयर ट्रेडिंग अकाउंट। नाउ दिस पार्ट इज ओवर, इन नेक्स्ट वीडियो आई विल एक्सप्लेन टू यू द प्रोफॉर्मा फॉर द प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ अ कोऑपरेटिव सोसाइटी। थैंक यू।